हेलो दोस्तों, तो आज मैं आप लोगों को एक ऐसी जगह दिखाने वाली हूँ विच इज़ मैजिकल। जस्ट कीप वॉचिंग। कल थी मेरी कथक क्लास और एक्सीडेंटली मैं और मेरे फ्रेंड्स घुस गए इस एग्जीबिशन में मंडी हाउस में। एंड ये एक रशियन आर्टिस्ट की आर्ट एग्जीबिशन थी। हिज नेम इज़ निकास सेफ्रोनोव। उनका ड्रीम विजन, ब्यूटीफुल फ्लावर्स जो एकदम से अलाइव हो जा रहे थे एंड इतनी खूबसूरत पेंटिंग्स, इतने ड्रीमी फ्रेम्स, ऐसा लग रहा था कोई फेरी टेल में आ गई। एंट्री इज़ टोटली फ्री। एग्जीबिशन इज टिल 21 दिसंबर। मंडी हाउस, ललित कला अकेडमी, मेट्रो स्टेशन से वॉकिंग डिस्टेंस पर ही है। सो यू शुड नॉट मिस दिस ब्यूटीफुल चांस। अगर आप आर्ट या ब्यूटीफुल स्पेसेस पसंद करते हैं सो प्लीज़ डोंट मिस दिस। मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगी, आप खुद वीडियोज़ में देख लो। दिस इज़ ऑल हिज क्रिएशन। डूड क्या ही कर दिया है इसने, तो मज़ा ही आ गया देख के, बहुत मस्त। يسعدني أن أرحب بكم If I can touch. ويخلق مساحة يمكننا जहाँ हम एक ही भाषा में छवियों और भावनाओं की भाषा और पौराणिक कथाओं के प्रति So this technology allows me to enhance light and Good shadow. job. And yeah, you're welcome in advance. Bye bye.